क्या आप रेडी हो सबसे प्यारे दोस्तों से प्यार करने के लिए? बिल्लियां बहुत शांत, साफ सुथरी और सुपर स्मार्ट होती है। ये 16 घंटे तक सो सकती है। चुपके से चलने वाली, ये अंधेरे में भी देख सकती है और अपनी मूंछों से हल्की सी हवा भी महसूस कर लेती है। और जब ये खुश होती है तो छोटी सी मोटर की तरह पुर्र करती है। एक रॉयल और प्यारा सा पेट चाहिए? एक बिल्ली आपकी नई बेस्टी बन सकती है। वर्ल्ड ऑफ एनिमल्स पे और भी क्यूट जानवरों के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो।